सब्सक्राइब कीजिए YouTube चैनल हेल्पिंग हैंड को और साथ ही दबाइए ये बेल आइकन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव सिसोदिया आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल हेल्पिंग हैंड में। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूं एक आपके लिए शानदार गैजेट जिसका नाम है स्मार्ट वॉच। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है ये स्मार्ट वॉच। तो फ्रेंड्स, ये है इसका पावर ऑन ऑफ बटन और ये ऊपर मिल जाता है आपको इसमें एक कैमरा जिसका यूज़ आप आसानी से कर सकते हैं। इसमें मिल जाता है आपको ये चार्जिंग जैक, जिससे कि आप आसानी से इसे रिचार्ज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बॉक्स में हमें इसके साथ मिलता है एक चार्जिंग केबल, जो कि हम लैपटॉप से या फ़ोन एडेप्टर से इसे चार्ज कर सकते हैं कनेक्ट करके। और साथ ही मिलती है एक बैटरी जो कि 3.7 वोल्ट और 300 mAh की है। इसकी चार्जिंग वोल्टेज है 4.2 वोल्ट। तो चलिए जल्दी से बैटरी को स्मार्ट वॉच के अंदर इंस्टॉल कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको इस स्मार्ट वॉच के अंदर 2 स्लॉट मिल जाते हैं। 1 स्लॉट जो है सिम कार्ड के लिए है, 1 स्लॉट SD कार्ड के लिए है। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।